हेलो, वेलकम टू माय चैनल। मैं डॉक्टर एन हक, HMI प्रेसिडेंट, गोपालगंज, बिहार। इस चैनल के जरिए मौसम सर्दी जुकाम के लिए आपके खिदमत में कुछ खास मेडिसिन हाजिर कर रहा हूँ, जो मौसम जाड़े के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, अब आइए कुछ खास मेडिसिन के बारे में जानकारी ले लेते हैं या जान लेते हैं। मेडिसिन नंबर 1, एकोनाइट नेफेलस 30। अचानक तेज हवा का झोंका या जोर से ठंड लगने से, नाक से लगातार पानी गिरना, शरीर में ऐंठन एवं दर्द, साथ साथ सर्दी बुखार जुकाम हो जाना, तब आप एकोनाइट नेफेलस 30 दें। जादू की तरह काम करता है। मेडिसिन नंबर 2, बेलाडोना 30। सर में जोर से दर्द, ऐसा लगे कि सर फट जाएगा, आँख नाक चेहरा पर लाली देखे यानी लाल हो, तेज बुखार, कंजेशन ऑफ फेस, नाक आँख से पानी एवं बेचैनी हो तो बेलाडोना 30 दें। मेडिसिन नंबर 3, एलियम सिप्पा 30। रात दिन नाक आँख से पानी गिरना, बार बार छींक का आना, पानी में कड़वाहट, छींक के कारण सर्दी जुकाम बुखार एवं आवाज़ का बैठ जाना इत्यादि हो तो एलियम सिप्पा 30 या 200 देने से लाभ मिलता है और ये रामबाण की तरह काम करता है। मेडिसिन नंबर 4, एलियम कार्ब एमएन कार्ब 200। नाक से पानी आना, रात में नाक का जाम हो जाना यानी बैठ जाना या चिपक जाना, सुबह में खांसी एवं बुखार, तब एमएन कार्ब 200 देने से लाभ मिलता है। मेडिसिन नंबर 5, ब्रायोनिया अल्बा 30। सर्दी खांसी बुखार एवं छींक, सूखा खांसी, खांसते खांसते नाक का पक जाना या जाम हो जाना, जोरों का प्यास, ड्राई कफ बार बार हो, तब ब्रायोनिया अल्बा 30 दें। इसके अलावा आर्सेनिक एल्बम, इफ्रेशिया, एपिटोरियम परफोरेटम मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेडिसिन माना गया है। ये सारी दवाइयाँ आप अपने घर पर भी रख सकते हैं या रखना चाहिए। थैंक यू दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें। फिर मिलते हैं दोस्तों। कांटेक्ट कर सकते हैं 8581897656। आदाब।